चलो खोलो, आइएगा, एक ही रह गया ना। इन्ना काम अगर फिल्टर फोड़ो तो बस होगा क्या सर। साइड में करो तो अंदरों की तरह बुरशी बरसी मार दो। गरम चली सी ना। डीपली ना आ जाओ, ठीक है। मैं कह जी तो घूम के खोला तो अंदर पक्खा भी साफ हो जाएगा ना। मैं असली होना चाहिए। एक वो नहीं, कुछ नहीं, मैं देखने लगा हूँ बस खुल जाएगा सिर्फ ना। देखो निशान नहीं गया ना, अच्छा हल्की एक नु दे के देखो समझ आएगी तन, लेकिन ऐसा नहीं यार।
तार का ज़रा रेंज रखना कितना की आएगी ऐसे ही है ना उस्ताद जी। ठीक है इधरों है ही है हाँ ठीक है ठीक है आगे विच वाड़ो ठीक हो गया बटन टेढ़ा नहीं बटन इत्थे रख सही तरह अच्छा ठीक नहीं साजी टेढ़ा आ गया उतों भी बैलेंस करो यार काम बंद साजी हाँ आ भी पल्ले आई अच्छा जी कुछ नहीं खोल के साफ की है निशान है ये चेक करो मैं तो कुछ नहीं किया ओ फिल्टर नहीं चलाना है फिल्टर नहीं चलाना ठीक है भी है कटिया भी रख है नहीं जे रखना कटिया से भी साफ करो इस तरह ही उल्टा आ रहा है एंड इंज सी के इंज सी उस्ताद जी अज तुम यह देखो ना नहीं इंज नहीं ना है ही नहीं इंज है ही इंज है लो बस गया जी फस गए तार बचाओ बस तार भज गई तार थल्ले साइड ते नहीं है उत्ते इन साइड पे करो चलो ठीक हो गया उनका तो पूछा नहीं जो उन्होंने दोबारा फोन बंद है ਉਹਦਾ फिर समझ लो भी बंद है अजे तेरे बंद करा कर लिया एक अद्धा पेच ला के एक उधर तो एक उधर ऑन करके दे ओ एक कम रह गया कड़ा
ਸਿੱਧਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਂ? ਸਿੱਧਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਲਟਰ ਆ ਗਿਆ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਇਧਰੋਂ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਫਿਲਟਰ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ कोई ना ठीक है देखिए ਠੀਕ ਹੈ ठीक है एक को थले लाओ मैं फिर इन्हू ऑन कर ਇਹ ਸਾਰੇ ਲਾਣੇ ਪੈਣੇ ਨੇ ਉਸਤਾਦ साज जी सिर्फ झटका देना ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਹਿਲਦੇ चलो और चलो एक इत्थे ला दे एक इत्थे ला दे चार ते लाओ